हेलो राम राम जी सारे ने। आप सब कैसे हो? ठीक तो हो गई। मैं भी ठीक हूँ। और आज मैं बना रही हूँ आलू मटर की सब्जी। देखो आलू है, ये आलू है और ये मटर थोड़ी सी बची हुई थी, मैंने सोचा कि इसको भी यूज कर लें। अब इसकी आलू मटर की सब्जी बनाते हैं। इसके अंदर मैंने टमाटर डाल लिए है, लहसुन है और अदरक है, प्याज है और ये कुछ है, ये भी डालती इसके अंदर। इसको पीस करके अच्छे से दिखाती हूँ आपको कैसे। ये देखो मैंने मसाला पीस दिया है और ये मैंने इसके अंदर तेल ऐड कर दिया है। ये देखो दोस्तों, मैंने लाल मिर्च अपने घर पे, हम अपने घर पे ही साबुत लाल मिर्च लेके आते हैं और लहसुन डाल करके 2-3 दिन के लिए पीस लेते हैं। और ये हरा धनिया है। गर्म हो गया है, अब मैं जीरा डालती हूँ। जीरा पककर तैयार हो चुका है और मैं ये देखो दोस्तों, अब इसका कैसा कलर है, अब थोड़ी देर में देखना कैसा कलर हो जाएगा इसका पक करके। ये देखो दोस्तों, कुछ फर्क पड़ा पहले मेरी में, तब कलर कुछ अलग था और अब कुछ अलग सा है। अब मुझे कुछ प्यारा प्यारा कलर लग रहा है और अब है ना ये पक गया। इसके अंदर मसाला डालती हूँ, जो नमक मिर्च हल्दी वगैरह है, जो ये मैंने देखो कुछ नमक डाल दिया है और ये मैंने इसके अंदर हल्दी डाल दी। ये देखो हमारे घर की लाल मिर्च ये डालती हूँ इसके अंदर, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। हम तो ज़्यादा मिर्च खाते हैं। अब है ना मैं इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालती हूँ। फिर देखो कैसी तरी आती है। तरी वाली सब्ज़ी बनाऊंगी मैं, ये सूखी सब्ज़ी नहीं बनाती। पानी डालते ही तरी आ रही है देखो। अब इस सब्ज़ी में उबाल आ जाएगा ना, फिर हम मटर डालेंगे, आलू डालेंगे, फिर आपको दिखाते कैसी बनी है सब्ज़ी। ये देखो दोस्तों, उबाल आ गया है। अब मैं इसमें, ये थोड़ी सी मटर थी हमारे यहाँ, मैंने सोचा इसको भी यूज़ कर ले किसी चीज़ में। मटर डाल दी। ये मैं देखो आलू डालती हूँ। मेरे तो अभी मुंह में पानी आ गया सब्जी को देख करके, पकने तक का वेट ही नहीं हो रहा। ये देखो सभी के मुंह में पानी आ गया होगा। अब मैं इसको लगा रही हूँ, 2 मिनट तक वेट करेंगे और 2 ही सीटी लगवाएंगे, अपनी सब्ज़ी पककर तैयार हो जाएगी। 2 सीटी आ चुकी है। मैं दिखाती हूँ आपको सब्ज़ी कैसी बनी है। ये धनिया ना सब्ज़ी बनने के बाद में डालूंगी मैं ये हरा धनिया, फिर देखना कैसी लगेगी सब्ज़ी। ये देखो पक गई है सब्ज़ी। चेक करो कैसी लगी आपको। मेरे को तो ना बहुत अच्छी लगती है। देखो बहुत ही अच्छी सब्ज़ी लगती है मेरे को। ये आलू की कापी है ना, चम्मच के अंदर फंस गई है। और है ना, अब ये इसके अंदर हरा धनिया डालेंगे, इनकी खुशबू बहुत अच्छी आती है। ये तो है ही कम धनिया, मैं तो बहुत ज़्यादा डालती हूँ इसके अंदर। देखो बताना दोस्तों कैसी बनी सब्ज़ी कमेंट में।
और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। आज की वीडियो में इतना ही काफ़ी है। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। बाय बाय।